वेलकम दोस्तों। यदि आपको बार बार खांसी की प्रॉब्लम है और वो खांसी ठीक नहीं हो रही है तो यहाँ पे 3 गोली जो कि आपकी खांसी की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए उपयोगी मानी जाती हैं, तो वो कौन कौन सी मेडिसिन है उनकी जानकारी यहाँ पे मिलने वाली है। तो यहाँ पे अगर हम सबसे पहले बात करेंगे तो खांसी के जो मेनली देखा गया है 2 प्रकार की खांसी होती हैं, एक ड्राई कफ और एक वेट कफ। ड्राई का मतलब होता है सूखी खांसी। सूखी खांसी उस कंडीशन में देखने को मिलती है जैसे कि किसी को अस्थमा है या कोल्ड की वजह से है या जीआरडी या स्लीप एपनिया की प्रॉब्लम है या किसी के वोकल कॉर्ड में डिस्फंक्शन है या किसी को एलर्जी हो गई हो या कोई कोविड पॉजिटिव हो गया हो, तब उस कंडीशन पे ड्राई कफ जो है वो देखने को मिलता है। वहीं अगर गीली खांसी की बात करें वेट कफ, तो ये ज़्यादातर कोल्ड के मौसम में किसी को फ्लू लग गया या लंग में इन्फेक्शन हो गया या सिस्टिक फाइब्रोसिस की प्रॉब्लम है या किसी को लंग से संबंधित सीओपीडी बीमारी है या किसी में एक्यूट ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है या किसी में ब्रांकियोटेसिस की प्रॉब्लम है, तब उस कंडीशन पे उसको गीली खांसी आती है। अगर हम मेडिसिनल ट्रीटमेंट की बात करें, कौन कौन सी मेडिसिन उपयोग की जाती है इसके ट्रीटमेंट के लिए, तो इसमें कई सारे मेडिसिन जो है उपयोग की जाती हैं। खासकर हम ऐसी मेडिसिन आपको बताएंगे जो कि सबसे ज़्यादा उपयोग की जाती है। उनमें बेल्मोमैक्स प्लस करके आती है। इस मेडिसिन में एमॉक्सिलिन और क्लोक्सिसिलिन जो है कैप्सूल फॉर्म में रहती है। और दूसरे मेडिसिन की बात करें तो वो है एमॉक्सिलिन, जो कि एल्मॉक्स नाम से काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। ये मेडिसिन आपको 500 mg और 250 mg की स्ट्रेंथ में मिल जाएगी। इन दोनों से में कोई भी एक मेडिसिन लिया जा सकता है। खासकर बेल्मोक्स प्लस जो है मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है खांसी को ठीक करने के लिए। अगर कॉम्बिनेशन की बात करें, मतलब इसके साथ साथ कौन सी और मेडिसिन दे सकते हैं, तो इनमें जो सबसे पहली मेडिसिन है वो है लीकअप। लीकअप जो कि पूर्ण रूप से ड्राई कफ यानी सूखी खांसी के लिए होती है, क्योंकि इसमें पाया जाता है डेक्स्ट्रोमेथोफान, फेनिलिफ्रिन और क्लोरोफेनिन मैलेट, यानी जिसको सीपीएम भी कहा जाता है। ये मेडिसिन काफ़ी इफेक्टिव होती है सूखी खांसी को ठीक करने के लिए। वहीं अगर किसी को गीली खांसी आ रही है तो वहाँ पे ग्रिनलिक्टस बीएम यानी जिसमें टर्बोटालिन और ब्रोमोहेक्सेन पाई जाती है, ये मेडिसिन उस मेडिसिन के साथ दे सकते हैं। वहीं अगर नेक्स्ट मेडिसिन की बात करें तो मेडिसिन है स्टेरॉइड क्लास की, जो कि खासकर जैसे कि गले में कभी कभी क्या होता है कि गले में खराश आने लगती है, गले में हल्की फुल्की सूजन होने लगती है, तब उस कंडीशन पे डेक्स्ट्रोमेथासोन की मेडिसिन दी जाती है या तो प्रेडनिसोलोन की मेडिसिन दी जाती है। इनमें से भी एक मेडिसिन आप कोई भी ले सकते हैं साथ में। वहीं कभी कभी क्या होता है कि ऐसी कंडीशन होती है कि जिसमें मौसम चेंज होने की वजह से, यानी उसको सर्दी खांसी जुकाम है, तब उस कंडीशन पे उसको मोंटेलियोकास और लेवोसिट्रेजिन की टेबलेट भी दी जाती है और इसको साथ में ना देकर अलग टाइम पे दी जाती है। मोन्टेर एलसी जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर ब्रांड नेम है इसका, तो ये कुछ मेडिसिन जो कि खांसी को ठीक करने के लिए उपयोग की जाती है। इनको अगर रिस्पांस की बात करें तो बहुत अच्छा मिलता है। अगर आपको भी खांसी की प्रॉब्लम है तो ये मेडिसिन एक बार जरूर लें। आई होप दोस्तों ये जानकारी आप लोगों को बेहद पसंद आई हो। अगर ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ऐसी वीडियो और चाहिए तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। थैंक यू दोस्तों।